साथियों नमस्कार। इस वक्त देश की राजनीति से एक बहुत बड़ी खबर, बहुत बड़ा मुद्दा आज सामने आ चुका है और अगर ये मुद्दा कामयाब हो जाता है तो पीएम मोदी से लेकर राहुल गांधी साहब, राहुल गांधी से लेकर योगी आदित्यनाथ साहब और अखिलेश यादव जी, इन तमाम नेताओं, तमाम पार्टियों की मुश्किलें बहुत ज्यादा बढ़ सकती हैं, जो दलितों को, जो मुसलमानों को अपना वोट बैंक समझती हैं। लेकिन ये पूरा मुद्दा आपको बताएंगे, उससे पहले मैं देश के दलित साथियों से, देश के मुस्लिम साथियों से एक एक सवाल शुरुआत में ही पूछना चाहता हूं। पहला जो मेरा सवाल है वो देश के दलित साथियों से है। दलित भाइयों, आप बताइए कि आपका जो खासकर एससी समाज है उससे मेरा सवाल है कि सर, आपकी आबादी देश के अंदर, आपका वोट जो है वो 20%, 25%, कहीं कहीं पर 30% के आसपास है। क्या आपको अजीब नहीं लगता है कि आप इतना ज्यादा, आपकी संख्या होने के बाद, इतना ज्यादा आपका पावर होने के बाद, देश के एक भी सिंगल राज्य में एससी समाज से कोई भी मुख्यमंत्री आपका नहीं है? क्या ये सुनकर, ये सोचकर एससी समाज को थोड़ा अजीब नहीं लगता है? आप कब तक दूसरों को राजा बनाएंगे? आप कब तक दूसरों की सरकार बनाएंगे? आपको नहीं लगता है कि आपका कम से कम एक मुख्यमंत्री देश के अंदर होना चाहिए? यह पहला सवाल एससी समाज से। उसके बाद दूसरा सवाल मैं देश के मुस्लिम साथियों से पूछता हूं। मुस्लिम साथियों, आप बताइए कि आप तमाम पार्टियों की, तमाम नेताओं की सरकारें बनाते हैं, कभी इसके पीछे आप जाते हैं, कभी उसके पीछे जाते हैं, लेकिन मुस्लिम साथियों आप बताइए कि जब आपको भरी संसद के अंदर पाकिस्तानी कहा जाता है, आपको याद होगा कि बीएसपी के सांसद दानिश अली साहब को भारतीय जनता पार्टी के जो सांसद थे उन्होंने किस प्रकार कहा था कि भाई पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, ये फलाना ढिमाका। तो मैं देश के मुस्लिम साथियों से पूछना चाहता हूं कि कब तक आखिर आप इन नेताओं की, इन पार्टियों की तरफदारी करते रहेंगे? क्या आपको नहीं लगता है कि आपकी इतनी ज्यादा आबादी, इतना ज्यादा वोट होने के बाद आपका एक अपना नेता, अपना भाई, अपना बेटा होना चाहिए? और अगर देश के दलित समाज, देश के मुस्लिम समाज को ये दोनों सवालों का जवाब जानना है तो आप इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि यहां पर खबर यह है कि बहन जी मायावती, असदुद्दीन ओवैसी साहब और आजम खान, ये तीनों नेता एक साथ आ सकते हैं। क्यों आ सकते हैं, इसका सबूत क्या है वो आपको अभी बताएंगे। लेकिन अगर ये एक साथ आते हैं तो क्या मुस्लिम और दलित जो वोटर हैं वो भी एक साथ आएंगे? क्योंकि अगर दलित और मुस्लिम वोटर एक साथ आते हैं, एक साथ एक पार्टी को, एक गठबंधन को वोट करते हैं, तो आप तय मानिए कि दुनिया की कोई भी ताकत उसकी सरकार बनने से रोक नहीं पाएगा। अब इसके बाद ना एनडीए गठबंधन, ना इंडिया गठबंधन, और मोदी से लेकर योगी जी तक, अखिलेश यादव से लेकर राहुल गांधी तक, ये जो तमाम पार्टियां देश के दलितों को, मुसलमानों को सिर्फ वोट बैंक समझती हैं, इनकी सर स्थिति बहुत ज्यादा खराब हो सकती है। अब आप सबसे पहले यहां पर सबूत देखिए। मैं बिना सबूत के कोई बात नहीं करता हूं। सबसे पहला सबूत देश के मुसलमानों के सबसे बड़े नेताओं में से एक असदुद्दीन ओवैसी साहब कि क्या ओवैसी साहब ये चाहते हैं कि देश के अंदर दलित और मुस्लिम एकता बन जाए? तो यहां पर आप देश के एक बहुत बड़े अखबार हिंदुस्तान न्यूज़पेपर की खबर देखिए, और खबर यह है कि AIMIM की बैठक में दलित मुस्लिम एकजुटता के ऊपर जोर दिया गया। यानी कि असदुद्दीन ओवैसी साहब, उनकी पार्टी ये चाहती है कि अब वक्त आ चुका है कि जब देश के अंदर दलित और मुस्लिम एकता बनाई जाए। ये आपने ओवैसी साहब की खबर देखी। इसके बाद मुसलमानों के सबसे बड़े नेताओं में से एक आजम खान साहब, और आजम खान साहब को लेकर मुझे कभी कभी मैं सोचता हूं कि जो आजम खान साहब, मुसलमानों के इतने बड़े नेता, जिनके एक बार कहने पर करोड़ों मुसलमानों ने एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, दसियों बार समाजवादी पार्टी को वोट दिया। मुसलमान समाज अगर समाजवादी पार्टी के साथ है तो इसका सबसे बड़ा जो श्रेय है वो आजम खान साहब को जाता है। और जब आजम खान साहब के खिलाफ तमाम मुकदमे लिखे गए, तमाम चीजें की गई, तो ये आजम खान साहब के साथ जिस प्रकार कहा यह जाता है कि समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव जी को आना चाहिए था, उस प्रकार नहीं आए। और इसी की वजह से यहां पर खबर यह है कि सपा से मोह भंग, आजम खान के बसपा में जाने की अटकलें तेज, यूपी की मुस्लिम सियासत में हलचल। यह खबर आप देख रहे हैं देश का एक बहुत बड़ा अखबार पंजाब केसरी। और अब इसके बाद तीसरी खबर, आजम खान साहब तो चलिए बसपा में आ जाएंगे, वो चाहते हैं कि देश के अंदर दलित और मुस्लिम एकता बन जाए, लेकिन क्या
जो बहन जी मायावती हैं वो भी चाहती हैं। तो आप बहन जी मायावती की ये खबर देखिए, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर की खबर है, और खबर यह है कि मुस्लिम समाज का पूरा साथ देगी बसपा। बहन जी मायावती बोली कि वक्फ बिल से हम सहमत नहीं हैं, यानी कि ओवैसी साहब भी चाहते हैं और आजम खान साहब भी चाहते हैं, बहन जी मायावती भी चाहती हैं कि देश के अंदर दलित और मुस्लिम एकता बनाई जाए। अब आपको थोड़ा सा और टाइम दीजिए कि आपको समझ में आ जाए कि पूरा मामला क्या। ये आप आजम खान साहब की तस्वीर, ये आप बहन जी मायावती, और इधर आप ओवैसी साहब की तस्वीर देख रहे हैं। ये तीनों नेता अगर एक साथ आते हैं तो क्या इसका क्या सबूत है कि दलित और मुस्लिम जो वोटर हैं वो भी एक साथ आएंगे? इस चीज का क्या सबूत है? तो आप थोड़ा रुकिए, आपको समझाते हैं। सबसे पहले आजम खान साहब, अगर देश के मुस्लिम हमारे जो साथी हैं, मुस्लिम खासकर जो नौजवान हैं, बहुत सारे हमारे मुस्लिम साथी इस वीडियो को देख रहे होंगे तो उनको लगता होगा कि हम किसी पार्टी या किसी नेता के सपोर्टर हैं, हम उस नेता के अलावा किसी को वोट नहीं देंगे। तो सर आप कितनी बड़ी तोप हो, आप खुद इस चीज से अंदाजा लगाना कि आजम खान साहब एक समय पर उनकी तूती बोलती थी, और आजम खान साहब, उनका परिवार, उनके बेटे, उनकी पत्नी, वो किस प्रकार तकलीफ में हैं ये किसी से छिपा नहीं है। तो जिन नौजवानों को, जिन मुस्लिम युवाओं को ये लगता है कि भाई हम बहुत बड़ी ताकत हैं, तो आप आजम खान साहब उनको जरा देखिए कि सर उनके साथ क्या हुआ है। इसकी वजह से मैं कहता हूं कि देश के मुस्लिम समाज को ये फैसला करना चाहिए कि आपका नेता, आपकी पार्टी होनी चाहिए। इसके बाद दूसरा, आप ओवैसी साहब को लेकर बहुत सारे खासकर जो मुस्लिम समाज के युवा हैं वो ये कहते हैं कि भाई ओवैसी साहब तो बीजेपी की बी टीम है, भाजपा पीएम मोदी साहब की मदद करते हैं। अरे भाई, अगले नेता ने पार्टी बनाई है, अगले नेता ने इतना बड़ा संगठन बनाया है, पार्टी बनाई है, नेता है तो चुनाव लड़ेगा। इसका यह मतलब कि बीजेपी मोदी की बी टीम है? क्या आपने कभी सुना कि अखिलेश यादव जी, राहुल गांधी साहब, ममता बनर्जी, इन तमाम नेताओं को यह कहा जाए कि आप बी टीम हैं? ओवैसी साहब को क्यों कहते हैं? वो इसलिए कहते हैं क्योंकि जो पार्टियों, जिन नेताओं को मुस्लिम समाज वोट करता है, वो दरअसल सिर्फ इतना चाहता है कि मुस्लिम वोटर हमें वोट तो दें, वोट उनका हमको चाहिए, लेकिन मुसलमान नेता जो है, मुस्लिम पार्टी जो है, वो मंजूर नहीं है। और इसी की वजह से आप सब लोगों से मैंने शुरू में सवाल पूछा था कि जब आपको ये बोला जाता है कि पाकिस्तानी बांग्लादेशी, तो मैं तो कहता हूं कि आपके साथ कौन सा बुरा होता है? आप खुद ये चाहते हैं कि आपके साथ ये हो। अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं तो इतने साल आजादी के बाद कम से कम एक बड़ा लीडर, बड़ा नेता आपका होना चाहिए। ओवैसी साहब में क्या बुराई है? पढ़ा लिखा इंसान है, बैरिस्टर है, इनकी नॉलेज के सामने अच्छे फेल हैं। और सबसे बड़ी बात कि जब भी मुस्लिम समाज की बात आती है तो सबसे पहला इंसान होता है कि जो मुसलमान वोटरों की, मुस्लिम साथियों की आवाज उठाते हैं, ये ओवैसी साहब। इसके बाद बहन जी मायावती। आजकल कुछ नेताओं को, कुछ खासकर जो दलित समाज के हमारे साथी हैं, उनको ये लगता है कि भाई बहन जी मायावती कमजोर हो गई, बहन जी मायावती तो अब बेकार हो गई, बहन जी मायावती अब कभी मुख्यमंत्री बन नहीं पाएंगी, बीएसपी कमजोर हो गई। ऐसा खासकर बीएसपी से जो निकलकर नए नए बच्चे आए ना, जो अब अन्य पार्टियों, अन्य संगठनों, किसी इस संगठन उस संगठन के अंदर गए हैं, उनको नए नए दलित नेता ज्यादा पसंद आ रहे हैं। ऐसे युवाओं से मैं कहना चाहता हूं कि सर बहन जी मायावती क्या हैं, बीएसपी क्या है, ये आप अभी युवा हो। खासकर जो बच्चे हैं, 18, 20 साल, 25 साल के जो युवा हैं, जो अन्य पार्टियों, अन्य नेताओं को ये कहते हैं कि बहन जी से तो अच्छा वो है, मैं उनसे सिर्फ एक बात कहता हूं कि आप अपने घर के जो पुरखे हैं ना, आपके पूर्वज, आपके पिताजी हों, आपके दादाजी हों, सिर्फ एक बार पूछना कि 2000 से पहले या बीएसपी जब नहीं बनी थी, उससे पहले देश के अंदर दलितों की स्थिति क्या थी। ये जिन पार्टियों को, जिन नेताओं को आज आप ये समझ रहे हैं कि संविधान के नाम पर, आरक्षण के नाम पर, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के नाम पर, जय भीम बोलने के नाम पर जिन नेताओं, जिन पार्टियों को आप वोट करते हैं ना, वही पार्टी, वही नेता आपके साथ उत्तर प्रदेश से लेकर बिहार तक क्या कर चुकी हैं, आप सिर्फ उस पार्टी का नाम गूगल पर डालकर सर्च करिए, आपको असलियत जो है वो पता पड़ जाएगी।
और खासकर जो नए नए नेता बहन जी के सामने आए हैं, नई नई पार्टियां बहन जी के सामने आई हैं। सर, बहन जी ने आज तक बहुत सारे विधायक, बहुत सारे सांसद, बहुत सारे मंत्री ये बनाकर छोड़ दिए। आप अगर किसी नेता को यह कहो कि वो हमारा विधायक है, वो हमारा सांसद है, आप एक सांसद, दो विधायक, इनकी बात करो। सर, ऐसे नेता, ऐसे विधायक ना बहन जी ने पता नहीं कितने बनाकर छोड़ दिए। ये तीनों नेताओं की बातें। लेकिन अब सबसे ज्यादा जरूरी और अहम मुद्दा कि क्या ये तीनों नेता एक साथ आ सकते हैं, और अगर आते हैं तो क्या दलित और मुस्लिम एकता बनेगी। देखिए, अगर मुस्लिमों का वोट जोड़ दिया जाए, मुस्लिमों का, सिर्फ मुस्लिमों का, तो मुस्लिमों का जो वोट है वो 20%, मैं कम जोड़ के चलता हूं तो 20% के आसपास है। और अगर 20% मुस्लिम साथी, 20% के साथ साथ 25% के आसपास देश के दलित, 25 से 30% के आसपास देश के दलित साथी आप जोड़ दीजिए, ये 50% के आसपास वोट होता है। और अगर ये दोनों वोट बैंक एक साथ आते हैं, ये मुस्लिम साथियों को, देश के दलित साथियों को अपना अपना जो घमंड है ना, अपनी अपनी जो सहनशाई है कि भाई हम बहुत बड़ी तोप हैं, हम बहुत बड़ी ताकत हैं, ये घमंड आप छोड़िए। ये आप जो आपके अंदर घमंड है वो आप निकालिए। उसके बाद शांति से सोचिए कि जब तक आपके हाथ में सत्ता नहीं आएगी, जब तक आपके हाथ में पावर नहीं आएगी, तब तक आप कितनी भी बड़ी तोप बने रहें, कुछ नहीं होगा। ये पूरा वीडियो आपको कैसा लगा, पूरा एनालिसिस आपको कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अभी के लिए इतना ही है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। अभी के लिए इतना ही है। नमस्कार।